बहुत ही खूबसूरत जगह पे खड़े हो गए थे हम। टनल के अंदर मेरे यहाँ से लोड शेडिंग हो रही है माशाल्लाह। वो मोटरवे नीचे रह चुका है। खूबसूरत किस्म के सीन है। पेट्रोल पंप पे पेट्रोल ही नहीं है क्योंकि खूबसूरत सीन है मोटरवे के जरिए नारागान जाना चाहते हैं तो मैं आपको बताता चलूँ ये है डोडियाल इंटरचेंज। मौसम भी बड़ा इंग्लिश किस्म का हुआ है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा सफ़र है टाइलन लोड है और छतर प्लान की तरफ जा रहे हैं। हसन का वेट कर रहे थे और हसन आ चुका है। चलें अभी चलते हैं छतर प्लान की तरफ। चलो जी हसन, सफ्तर चौक से हमारा जो सफ़र शुरू हुआ है। हसन चलें, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही तुमसे। किधर जा रहे हो? छतर प्लान। बटल से आगे छतर प्लान जाएंगे और कौन सा रास्ता क्रॉस करेंगे हम, वैसे हम मोटरवे के जरिए जाएंगे। साथ साथ डिटेल आपको देंगे। चलें फिर चलते हैं आगे, आपको मज़ीद डिटेल देंगे साथ साथ। ये हसन है। हसन आराम आराम से चलाना, ठीक है? ये हसन है और ये रोड है और ये बेदड़ा चौक क्रॉस करें हम। साथ में शाह साहब हैं, आगे दिखाएंगे। 2 गाड़ियों पे टायर लोड है। अभी हम जा रहे हैं बर्ड पुल के पास से। वाइपर चलाओ ना हसन। ये देखिए नज़ारे देखिए माशाल्लाह से, क्या खूबसूरती है नज़ारों की। और हसन घर में बोल गए कि मैं जा रहा हूँ कहाँ पे, बफे का बोल के आया है, लेकिन लेके जा रहे हैं हम इसे छतर प्लान। ये घोड़े देखें, ये घोड़े माशाल्लाह से क्या हसीन घोड़े हैं। छतर प्लान जाने के लिए ये देखें 2 रास्ते हैं, एक लारी अड्डे वाला और एक ये ऊपर शनवाज चौक वाला। हम जाएंगे शनवाज चौक वाले रास्ते पे। हसन वाइपर चलाओ ना यार, नजर नहीं आ रहा। और ये देखिए माशाल्लाह से क्या खूबसूरत नज़ारे। आज बारिश हो रही है, हल्की हल्की बूंदें बरस रही हैं। वो कह रहे हैं ना हल्की हल्की बारिश की शुरुआत हो रही है। ये देखें ये हंस रहा है। मैंने गाना गाया भाई, हंस क्यों रहे हो? तुम भी गाओ ना। ये कह रहे कोई मैं मिरासी तो नहीं हूँ, ऐसे ही बोल रहे हैं। चलें ठीक है, मिरासी नहीं है तो माशाल्लाह से क्या सीन नज़ारे हैं। चलें आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। मोटरवे पे एंटर होंगे, फिर साथ साथ आपको दिखाएंगे कि मोटरवे पे कहाँ से एंटर होते हैं। और ये सीन देख लें माशाल्लाह से। बाहर निकाल के कैमरा आपको दिखाते हैं। ये हमारा शनवाज चौक है और यहाँ से हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। ये सामने न्याजी एक्सप्रेस काटा है, जो लोग आना चाहें तो यहाँ पे आके उतर सकते हैं। इस तरह खड्डे वगैरह बहुत है इस रोड के ऊपर। एक तो ये धूल सी जमा हो जाती है, जैसे क्या बोलते हैं, धुंध बोलते हैं, धूल सी। कॉलेज दुराए में रुके हैं पेट्रोल डालने के लिए। ये हसन है। पेट्रोल पंप पे पेट्रोल ही नहीं है क्योंकि बिजली नहीं है। जनरेटर अभी स्टार्ट करेंगे, पे डलवाते हैं, चलते हैं आगे की तरफ। ये देखें हसन कह रहे अपने नोट बनाए हैं। मेरा नाम भी जमील अहमद है और इसके ऊपर भी जमील अहमद लिखा हुआ है। मेरा नाम मोहम्मद जमील है भाई। और ये टाइलें मौज में हैं, देखें कपड़े से ढांपी हुई हैं। निकलते हैं आगे, फिर आपको साथ साथ डिटेल देते हैं। कॉलेज दुराए से हम ऊपर हो चुके हैं, यानी कि लिंक रोड के ऊपर। अब चढ़ेंगे हम लोग कहाँ पे, मोटरवे के ऊपर। और ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से सीन है माशाल्लाह, क्या खूबसूरती है। अब मोटरवे के ऊपर हम एंटर होने वाले हैं। असल दोनों साइडों पे देख के आराम से सुकून से एंटर हो जाएं। और ये हमारा मटेरियल लोड है इसके ऊपर। और ये देखें बहुत मज़े की बारिश हो रही है यहाँ पे। कुछ इस तरह से मनाजर हैं। ये नीचे लिंक रोड है, ये नीचे लिंक रोड है। हम यहाँ से ऊपर हो चुके हैं, ये देखें मोटरवे के ऊपर। माशाल्लाह क्या नज़ारे हैं मोटरवे के। ये देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत तरीन मोटरवे है। वैसे तो इसे एक्सप्रेस वे कहा जाता है, लेकिन मकामी लोग मोटरवे बोलते हैं। ये देखें लोग मोटरवे के जरिए नारागान जाना चाहते हैं तो मैं आपको बताता चलूँ ये है डोडियाल इंटरचेंज।
और यहीं से रास्ता जाता है ऊपर बालाकोट नारायण खान की तरफ। बोर्ड के ऊपर आप देख सकते हैं ये डोडियाल का इंटरचेंज है और यहाँ से राइट साइड पे लोग चले जाते हैं नारायण खान की तरफ। साथ साथ आपको इन्फॉर्मेशन भी दे रहा हूँ, ये देखें ये रास्ता है, यहाँ से आप ऊपर नारायण खान की तरफ मिल के मुड़ जाते हैं, जो कि जाके आप बालाकोट इंटरचेंज यानी कि मिंटल चौक से निकलेंगे और सीधा वही रास्ता फिर आके नारायण खान की तरफ जाते हैं। अगर आप यहाँ से नहीं मुड़ते तो आगे एक और भी इंटरचेंज आता है, थोड़ा आगे फासले पे है, तकरीबन 500 मीटर के बाद, वहाँ से भी मुड़ सकते हैं। लेकिन ये दोनों रास्ते आगे जाके आपस में मिल जाते हैं और कुछ इस तरह से सीन है। अभी ये देखें मोटरवे का माशाल्लाह से क्या खूबसूरत नज़ारा है। इस गांव का क्या नाम है हसन? इसका नाम बजना गांव की मस्जिद माशाल्लाह क्या खूबसूरती है। और ये नज़ारे देख लें साथ साथ। हम तकरीबन शनक्यारी के करीब पहुंचने वाले हैं। अभी बजना का गांव क्रॉस करेंगे, फिर टनल के अंदर एंटर होंगे, साथ वो सीन भी आपको साथ साथ दिखाएंगे। माशाल्लाह से हम पहुंच जाए हैं। सामने आपको बोर्ड नजर आ रहा होगा, राइट साइड पे जो रास्ता ये वाला जा रहा है ये शनक्यारी को जा रहा है। और ये सामने अचानक होटल है। अचानक का मतलब समझते हैं, ये अचानक ही बन गया था। और ये देखें टांडा और पता नहीं कौन कौन से गांव हैं। ये क्या कहना चाह रहे हो? बोलो ना, क्या कह रहे हो हसन? वीडियो के अंदर बोलो ना। बंद। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत गांव है साथ में। हाँ, ये आगे अचानक होटल के बाद एक दूसरा बोर्ड आएगा ना, यहाँ पे कवारे का बोर्ड आपको देखने को मिलेगा। ये देखें दरिया सिरन के ऊपर से हम क्रॉस कर रहे हैं इस वक्त, नजर आ रही है। हसन बातें करते हैं लेकिन जब मैं कैमरा ऑन करता हूँ खामोश हो जाता है। क्यों हसन, डर रहे हो कैमरा से? बोलो ना। अपने भाइयों के लिए व्लॉग बना रहे हैं, सब्सक्राइब भी करेंगे। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करेंगे, साथ बेल आइकन दबाएंगे। बोलो ना, क्या कहना चाह रहे हो? और ये सामने इचड़ियाँ हैं। इचड़ियाँ का कबाब बहुत ज़्यादा मशहूर है। ये देख सकते हैं बोर्ड के ऊपर लिखा होगा इचड़ियाँ। लेफ्ट साइड पे टांडा, सामने थकोट, बडग्राम की तरफ रास्ता निकलता है। बटल भी वहीं पे आता है। यहाँ पे इचड़ियाँ वाले हैं और यहाँ पे टीका लगाने वाले हैं। ये देखें, जो ओवर स्पीड में आएंगे, कुछ मसाइल करेंगे तो उनको टीका लगाएंगे मुखालफे की सूरत में, यानी कि जुर्माने की सूरत में। यहाँ पे जुर्माना हो सकता है। और ये देखें, वैसे फजूल में तंग नहीं करते। जो लोग मस्ती वगैरह करते हैं, ओवरटेक गलत करते हैं, मोबाइल सुनते हैं, तो उन्हें टीका लगना ही लगना है यहाँ पे। बाकी ठीक है जी, मोटरवे वाले फजूल चलान नहीं देते। और माशाल्लाह से क्या खूबसूरत नज़ारे हैं। ये देखें, लोग मोटरवे के ऊपर बेगाम होके जा रहे हैं, जैसे अपने घर की गली में जा रहे हैं। यहाँ पे लोगों का आना ममनू है, लेकिन लोग आ रहे हैं। यहाँ पे जाला भी लगा हुआ है साइड पे, लेकिन लोग सीधे छलांग लगाते हैं और मोटरवे के ऊपर आ जाते हैं। ये देखें, इंतजामिया भी इन्हें बोल बोल के थक की है, जाले भी लगा के थक की है, लेकिन ये नहीं मानने वाले भाई। नज़ारे माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हैं। पीछे हमने आपको अचानक होटल दिखाया था। अभी ये देखें बोर्ड के ऊपर आपको नजर आएगा कवारे लोगों के लिए। ये देखें कवारे गांव, लेफ्ट साइड पे कवारे गांव है। और ये हसन ने मुझे बताया, मुझे नहीं पता था यहाँ पे कवारे गांव है, क्योंकि ये खुद भी कवारा है और ये कवारे गांव है। शायद यहाँ पे ज्यादा कवारे लोग रहते हैं। ये क्या सीन है? बहुत खूबसूरत किस्म का गांव, मोटरवे के ऊपर ही देख सकते हैं। आजकल लश ग्रीनरी है दोनों साइड पे, चौकस किस्म की। और मौसम भी बड़ा इंग्लिश किस्म का हुआ है, यानी कि बारिश हो रही है। आपको नजर आ रही है बारिश हो रही है। देखें पहाड़ों पे हल्की हल्की बादल हो रहे हैं, जैसे रूई की गाल होते हैं। ये देखें, तकरीबन हम टनल के पास पहुंच जाए। कौन सी टनल है? कुजाबानी की तो नहीं है। ये टनल सबर आपको दिखाते हैं।
इसके ऊपर लिखा हुआ है कड़मंग टनल बोलते हैं, लेकिन यहीं से लोग जो है ना बटल और छतर प्लान के लिए यहीं से उतर जाते हैं। माशाल्लाह से कितनी प्यारी टनल है, खूबसूरत किस्म के सीन है। टनल के अंदर मेरे ख्याल से लोड शेडिंग हो रही है, लाइट वगैरह नहीं जली हुई। हसन अपनी लाइटें जला दो, हम अपनी लाइटें साथ लेके घूमते हैं, जला दो जला दो। ये देखें हम अपनी लाइटों पे चल रहे हैं, ये हसन बेचारा गाड़ी दूसरी भी पहुंच जाई है और बहुत खूबसूरत जगह पे ये देखें, यहाँ से एक रास्ता उगी की तरफ जाता है। बहुत ही प्यारी और खूबसूरत जगह है ये देखें, माशाल्लाह से क्या खूबसूरत सीन है मोटरवे के। और शाह साहब भी पहुंच जाए हैं, शाह साहब ये देखें, ये शाह साहब हैं और ये हसन है, इनकी गाड़ी। अब चलते हैं इस मौसम को एंजॉय करते करते आगे की तरफ चलें। फिर कौन से रास्ते से चलें अभी डिसाइड नहीं हो रहा, दो रास्ते हैं कि ये उगी वाला है, यहाँ से रास्ता ऊपर की तरफ जाता है और एक आगे टूल प्लाजा क्रॉस करके रास्ता आता है। डिसाइड हुआ है यहाँ से चलेंगे हम आगे, ये नीचे वाले रोड के ऊपर से। दो काम होंगे, एक तो आगे चढ़ाई ज़्यादा है और दूसरा कि हम लोग टूल टैक्स से बच जाएंगे। वहाँ पे 70 रुपये देना पड़ता है, यानी कि पहले 30 रुपये थे, अभी 70 रुपये वसूली करेंगे हमें छोटे से रास्ते के लिए। हमने टूल प्लाजा से ऊपर की तरफ ही जाना है। लेकिन ये देखिए दूसरा रास्ता हम आपको बता रहे हैं, यहाँ जहाँ पे उगी का बोर्ड लगा हुआ है, यहाँ से आप नीचे की तरफ आएंगे। चलो ना हसन, क्या हुआ है? और सीधा रास्ता ये ऊपर की तरफ निकल जाता है और बहुत प्यारी खूबसूरती भी है यहाँ पे, साथ में खूबसूरत सीन। हाँ, खूबसूरत सीन भी एंजॉय करते हुए जाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह से यहाँ बोर्ड लगा हुआ है, यहाँ से लेफ्ट ले लो। गेस्ट हाउस का बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे, यहाँ ऊपर गेस्ट हाउस है। यहाँ से हम वो रास्ता उगी की तरफ निकल जाते हैं, हमने उगी नहीं जाना, तो हमने क्योंकि यहाँ पे जाना है ऊपर, वो देखिए इस बोर्ड से नीचे आने हैं आपने। यहाँ से हम अंदर की तरफ चले जाएंगे, क्योंकि एक तो उधर ना टूल प्लाजा क्रॉस करके बंदे को दूर जाना होता है, हमें टूल प्लाजा क्रॉस करके सीधे ऊपर की तरफ ही जाना है, तो फिर यहीं से चले जाते हैं। यहाँ चढ़ाई कम है, देखिए माशाल्लाह से ये हमारी टनल है, देसी टनल, और यहाँ से हम फिर ऊपर की तरफ आ चुके हैं। और यही रास्ता आगे जाके सीधा बटल से हम निकलेंगे, बटल से थोड़ा पहले, और फिर आगे हम जाएंगे छतर प्लान की तरफ। ये देखें मोटरवे हमने नीचे छोड़ दिया है और हम आगे ऊपर की तरफ। और ये कौन गधे हैं कि घोड़े हैं? ये एक गधा है, एक घोड़ा है, ये भी एंजॉय करें। शाह साहब भी खड़े हो गए हैं यहाँ पे, खूबसूरत जगह है, यहाँ पे खड़े होते हैं, यहाँ से सीन थोड़े से कैप्चर करते हैं, वीडियो वगैरह बनाते हैं, फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह पे खड़े हो गए थे हम वीडियो वगैरह बनाने के लिए। ये देखें माशाल्लाह, वो मोटरवे नीचे रह चुका है और ये नज़ारे माशाल्लाह क्या खूबसूरत किस्म के नज़ारे हैं। चलें फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, फिर आपको मज़ीद चौकस किस्म के नज़ारे दिखाते हैं। चलें, ये बहुत जल्दी में, ये देखें जल्दी करे। चलो हसन, चलो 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 जल्दी कर। नहीं नहीं कोई टक्कर नहीं, वो पूछ रहे हैं पीर साहब की टक्कर है? टक्कर नहीं है, आप जा सकते हैं। हम आके यहाँ से दोबारा जीटी रोड के साथ टच हो चुके हैं। ये देखें, ये माशाल्लाह से वही पुराना जीटी रोड, और यहाँ से हम टच हो चुके हैं। क्यों हसन? जी जी। अभी कितना एक रास्ता रह गया? बटल रहता है, अभी बटल पहुँचने वाले हम, तकरीबन 3 किलोमीटर रह चुका है बटल, और उसके बाद जो है ना फिर छतर प्लान आएगा। शाह साहब भी कहाँ से आ रहे हैं? ऊपर आ चुके हैं, इस रास्ते से हम आए हैं, नीचे लेंग वाले रास्ते से। ट्रक वाले भी फुल जोर लगा रहे हैं, चढ़ाइयाँ हैं, लेकिन माशाल्लाह मौसम बहुत चौकस किस्म का है, इंग्लिश किस्म का सीज़न है। मज़ीद भी इस तरह की वीडियो बनाते रहेंगे
और वहाँ पहुँच के टाइलें उतारते हैं, छतर प्लान भी दिखाते हैं, बटल भी दिखाते हैं। तो आप सब्सक्राइब ही नहीं करते, वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर देना, बिल्कुल फ्री है। साथ बेल आइकन दबा दें, इस तरह हमारी हौसला अफजाई होगी और आपके लिए इस तरह मज़े मज़े की वीडियो लेके आते रहेंगे। हम तकरीबन पहुंच जाए हैं बटल में। तकरीबन क्या, ये बटल गढ़ है और ये बटल का बाजार आपको दिखाते हैं। पहुंच जाए हैं और आगे तकरीबन 3 किलोमीटर छतर प्लान है, वहाँ पे टाइल उतारेंगे। और रास्ते के सीन आपने देखे माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा खूबसूरती है इन इलाकों की तरफ। और ये आ गया बटल का बाजार। ऊपर मेन बाजार भी है, रास्ता जाता है, लेकिन जहाँ पे ये सिटी आ गई बटल की, हम यहाँ से सीधे सीधे जाएंगे आगे। छोटा सा बाजार है बटल का। नहीं सीधे जाने आपने। पूछ रहे, आपको नहीं पता छतर प्लान के रास्ते का? मैं छतर नहीं गया हूँ। नहीं गए हुए? आप कहाँ पे गए हुए हैं? हम बटल बाजार आए थे। बटल बाजार आए थे बस, छतर नहीं गए कभी भी? ये शक्ल देख लें गौर से, कभी छतर नहीं गया, आज पहली दफा जा रहा है। ये ऊपर बाजार की तरफ रास्ता जाता है और ये यहाँ से बाजार खत्म होने वाला है, यहाँ से शॉप्स वगैरह खत्म होगी। तो आगे चलते हैं, फिर छतर की खूबसूरती भी दिखाते हैं और छतर में टाइल वगैरह उतारते हैं। और कुछ इस तरह से सीन थे। ये सामने बटल का बाजार हमने क्रॉस किया है और हम लग चुके हैं छतर प्लान की चढ़ाई में। और ये देख सकते हैं हसन बोल रहे हैं मेरी वीडियो बनाओ, पीछे गाना लगाओ येंजा येंजा। क्यों हसन? येंजा येंजा इनके लिए बनता है। कौन साथ में क्या लगाऊं? असद म्यूज लगाओ कह रहे, शर्माता बहुत है बस। मैं शाह साहब की गाड़ी के ऊपर प्लम चुका था, यानी कि बैठ चुका था। और आपको अपना पाकिस्तान कैसा लग रहा है? माशाल्लाह क्या खूबसूरती है। तो मज़ीद भी इस तरह के हमारे व्लॉग के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कर दें, साथ बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की हमारी वीडियो आपको मिलती रहें। माशाल्लाह जी छतर प्लान पहुँच आए हैं और ये सी पैक का रास्ता ऊपर की तरफ आता है। और ये माशाल्लाह मस्जिद, सब माशाल्लाह लिखे नीचे, क्या खूबसूरत मदरसा है। आगे एक मस्जिद भी है बहुत ही खूबसूरत, वो भी दिखाते हैं। इसे छतर प्लान क्यों कहा जाता है पता है आपको? ये जगह बिल्कुल प्लान है आखिर तक, जहाँ से अभी शुरू हुआ है तकरीबन 5 किलोमीटर का सफ़र है बाजार का। 5 किलोमीटर पर मुश्तमिल है पूरा बाजार और सारा प्लान इलाका है यहाँ पे, इसलिए प्लान बोलते हैं, छतर प्लान। आगे शाह साहब जा रहे हैं, पहुँच जाए इस जगह पे, यहाँ पे माल उतारना है। हमने गाड़ी लगा दी है यहाँ पे, ये देखें, ये छतर प्लान में। उम्मीद है आपको हमारा ब्लॉग पसंद आया होगा। ये देखें दोनों गाड़ियाँ इस बड़ी गाड़ी के ऊपर लोड हो रही हैं। ये टाइलें, इस बड़ी गाड़ी को क्या बोलते हैं? शायद मज़दा बोलते हैं या ट्रक बोलते हैं। कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा। ये जाएगी यहाँ से आगे बाली मांग, बहुत ज़्यादा चढ़ाई है और हमारी गाड़ी नहीं जा सकती थी। तो ये था हमारा आज का व्लॉग। मिलते हैं नेक्स्ट किसी नई जगह पे नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।